हम इंग्लिश में पीकॉक कहते हैं। मोरनी मोरनी को हम इंग्लिश में पीहेन कहते हैं। गौरैया गौरैया को हम इंग्लिश में स्पैरो कहते हैं। तोता तोता को हम इंग्लिश में पैरोट कहते हैं। कोयल कोयल को हम इंग्लिश में कुक्कू कहते हैं। बाज बाज को हम इंग्लिश में फाल्कन कहते हैं। कबूतर कबूतर को हम इंग्लिश में पिजन कहते हैं।